हेलो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अमेज़न जंगल के बारे में, जिसे रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। दोस्तों, अमेज़न का जंगल इस समय चर्चा में रहता है। इसके पीछे का कारण है, यहाँ पिछले 2 हफ्ते से भीषण आग लगी है। स्पेशल रिसर्च सेंटर नासा ने इसकी जो तस्वीर भेजी है वह डराने वाली है। वैसे इस तस्वीर से पहले साओ paulo शहर के लोगों ने इसकी भीषिका देख ली थी, जब सोमवार की दोपहर पूरे में अंधेरा छा गया था और चारों तरफ छाई की महक थी। अमेज़न का जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है, जिसे रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। दुनिया का 20% ऑक्सीजन यहीं से आता है, इसलिए इसे पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है। यह जंगल 2.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। दक्षिणी अमेरिका से ब्राजील तक फैला हुआ है। इस जंगल के बारे में कहा जाता है कि अगर ये कोई देश होता तो दुनिया का सबसे बड़ा 9वां देश होता। वैसे हम आपको बता दें, अमेज़न जंगल भारत से 2 गुना बड़ा है।